अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सर्दियों के लिए स्किन के प्रॉब्लम का हल, जो सबसे ज़्यादा हमारे हाथ और पाँव पे होता है। फेस की तो हम बहुत ही ज़्यादा केयर करते हैं, लेकिन हाथ और पाँव जो है ना वो हमारे बहुत ही बेजान बेरुखे से हो जाते हैं। तो उसके लिए हम रेडी करेंगे क्रीम, लोशन कह लें, जो भी आप इसे कहें। इसके लिए हमें चाहिए होगी जी पेट्रोलियम जेली, एक खाने का चम्मच। ये एक नॉर्मल साइज़ का चम्मच है, आप चम्मच के हिसाब से बना सकते हैं, कोई भी साइज़ हो। यहाँ पर पेट्रोलियम जेली आपने ले लेनी है, जिसे वैसलीन भी कहते हैं और वैसलीन ब्रांड की भी आती है। आपने इसे ले लेना है, एक चम्मच बाउल में डाल लेना है और ये हमारी स्किन को बहुत स्मूथ करती है और हमारी स्किन जो डेड हो जाती है उसे रिमूव करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है वैसलीन। नेक्स्ट जो चीज़ हम इसमें ऐड कर रहे हैं वो है जी ग्लिसरीन। और जहाँ पर डेड स्किन, डल स्किन और आपकी रूखी बेजान स्किन का जिक्र होता है, या आपको महसूस होता है कि मेरी स्किन बहुत ज़्यादा कटी पटी है, क्योंकि सर्दियों में ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होता है, तो वहाँ ग्लिसरीन का होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ये हमारी स्किन को बिल्कुल स्मूथ कर देती है, नरम मुलायम बनाती है ग्लिसरीन। तो ये दोनों चीज़ें हमने बराबर क्वांटिटी में लेकर सबसे पहले इनकी मिक्सिंग करनी है, क्योंकि जो पेट्रोलियम जेली है ना वो सर्दियों में आपको पता है थोड़ी सी जो है ना मिक्स होने में मसला करती है। आपने इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेना है और इसके बाद अपने घर में मौजूद कोई भी लोशन आप यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर किसी की प्रमोशन नहीं कर रही, मेरे घर में ये लोशन आता है, चेंज होते रहते हैं, कभी पॉन्ड्स, कभी वैसलीन, कभी केयर, कभी कोई भी। और यहाँ पर जी इन दिनों केयर है तो मैं यहाँ पर केयर लोशन ऐड कर रही हूँ। आप जो भी अच्छा लोशन हो वो यूज़ करें। 3 खाने के चम्मच, सेम ही जो आपने चम्मच यूज़ करना है उसकी क्वांटिटी के हिसाब से ही आपने नाप करना है। आपने 3 चम्मच जो है लोशन के ले लेने हैं और अब इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है। आपने एक एक चीज़ डालते जाना है, उसके मिक्सिंग का खास ख्याल रखना है, साथ साथ मिक्स करना है, क्योंकि सर्दियां हैं तो चीज़ों की मिक्सिंग ना थोड़ी सी मुश्किल होती है, लेकिन हो जाती है। आपने अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेना है। मिक्सिंग करने के बाद जो नेक्स्ट चीज़ हम इसमें ऐड करेंगे वो है जी बेटनोवेट एन। यहाँ पर आपने बेटनोवेट एन ही यूज़ करनी है, 20 ग्राम वाली ही लेनी है। कुछ चीज़ों का आपने खास ख्याल रखना है, ठीक है। ये हम अपनी स्किन को ब्राइट, नीट एंड क्लीन करने के लिए यूज़ करेंगे और इससे हमारी स्किन जो है ना साफ़ सुथरी और दाग धब्बों से दूर हो। आपकी स्किन पर कोई जले का दाग है, कोई कट का निशान है, या आपकी स्किन वैसे ही गर्मी या सर्दी में डार्क हो जाती है, तो उसके लिए बेटनोवेट एन और एक और क्रीम मैं ऐड करूँगी। आगे चल के आप मेरे साथ रहें, फुल वीडियो को वॉच करें, देखें, ताकि आपको अच्छे तरीके से ये लोशन बनाना, ये क्रीम बनाना आ जाए और आप इसे बनाएं। और अपनी फुल बॉडी पे भी आप इसे यूज कर सकती हैं अगर आपको ड्राइनेस का प्रॉब्लम है या डार्कनेस का प्रॉब्लम है। और हाथ और पाँव के लिए तो बेस्ट है, लेकिन आपने इसे अपने फेस पे नहीं यूज करना। दूसरी क्रीम है जी हमारे पास नेक्स्ट डर्मोवेट, और ये दोनों वो क्रीमें हैं जो आसानी आपको अपने करीबी मेडिकल स्टोर से मिल जाती हैं। इन्हें ढूंढना कोई इतना मुश्किल नहीं है, बहुत आसानी से मिलने वाली ये नॉर्मल सी क्रीम्स हैं, ना इतनी महंगी हैं और ना ही बहुत ज्यादा आपको ऐसा हो कि इन्हें ढूंढना पड़ेगा, बहुत इजीली मिल जाती हैं। ये भी आपने 20 ग्राम की ही यूज करनी है और दोनों हाफ स्पून ही यूज करनी है, यानी कि 1 टीस्पून आपने यूज करनी है। ये टेबल स्पून है तो मैं हाफ डाल रही हूँ, ठीक है। आपने दोनों को डाल के, दोनों का काम तकरीबन मिलता जुलता है। ये आपकी स्किन को ब्राइट करती हैं, आपकी स्किन पे ग्लो लाती हैं। हाथ और पाँव और बॉडी के लिए ये एक बेहतरीन लोशन है। आपकी स्किन को ड्राई नहीं करेगा, आपकी स्किन को स्मूथ करेगा, आपकी स्किन को नीट करेगा और उसको ब्राइट भी करेगा। इसके आपको 3 से 4 फायदे एक साथ मिलेंगे इंशाल्लाह। अच्छे तरीके से आपने इन दोनों क्रीम्स को भी इसके अंदर मिक्स कर लेना है। और एक बात का खास ख्याल रखें कि इसे अपने फेस पर मत यूज करें, क्योंकि इसमें जो क्रीमें हमने डालनी है ना मेडिकेटेड, उनको डालने की वजह से आपकी स्किन पतली हो जाएगी फेस की। तो फेस के लिए ये नहीं है, हाथ, पाँव और बॉडी के लिए है। अब 4 अदर इसमें मैं डालूंगी वाइटनिंग कैप्सूल। ये आपको आसानी जो है ना कॉस्मेटिक शॉप से मिल जाते हैं या किसी भी बड़े ग्रोसरी स्टोर से। 4 अदर ये हम डाल लेंगे और इससे भी हमें यही फायदा होगा। आपको पता है पॉलर का ये सीक्रेट होता है वाइटनिंग कैप्सूल, इससे आपकी स्किन ब्राइट होती है। हमें अपनी स्किन की ड्राइनेस भी खत्म करनी है और अपने हाथ
और पाँव जो है ना उन्हें नीट, क्लीन, साफ़ सुथरा और चमकदार भी बनाना है। ये सब चीज़ों का कॉम्बिनेशन जो है ना आपके लिए एक बेहतरीन क्रीम तैयार करेगा। और यहाँ जी अच्छे तरीके से मिक्स करते हुए मैंने ये क्रीम रेडी कर ली है। आपने इसकी मिक्सिंग बहुत अच्छे से करनी है और एक स्मूथ सी क्रीम आपने बना लेनी है। उसके बाद आपने ले लेना है एक साफ सुथरा कोई भी घर में क्रीम का जार हो, उसमें इसे सेव करके रख लें। ये 1 महीने के लिए इनफ है। और कोई भी क्रीम जब आप मिक्स करके बनाते हैं तो प्लीज़ उसे 1 महीने से ज़्यादा मत यूज़ किया करें, क्योंकि सब चीज़ों की एक्सपायरी लैदा होती है। ये मैं आपको अक्सर अपनी वीडियोस में बताती रहती हूँ, इसलिए 1 महीने के बाद आप इसे दोबारा बनाएं और दोबारा से फिर यूज़ करें। लगाने का तरीका ये है कि ये हाथ और पाँव के लिए आप इसे दिन में 3-4 दफ़ा यूज़ कर सकती हैं। जब भी बर्तन धोएं, घर का काम करें या वैसे आपकी स्किन ड्राई हो रही हो तो आप अपने हाथ धोकर, अपने पाँव धोकर इसे लगाकर और रिलैक्स हो जाएं। कुछ भी नहीं होता। आप उसके बाद अपना काम वगैरह करें। ना ये आपको चिपचिपाहट देगी, ना ही इसने आपको कोई इरिटेट करना है। आप देख सकते हैं मैं अपने साफ सुथरे हाथ पर आपको लगा कर दिखा रही हूँ। अच्छे तरीके से इसे लगाएं, इसका मसाज करें और उसके बाद आप देखें कि आपके हाथों की स्किन, आपके पैरों की स्किन किस कदर स्मूथ हो गई है। और इसे इस्तेमाल करने के 1 वीक के अंदर अंदर आपको इसके बेहतरीन रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएंगे इंशाल्लाह। बाकी जहाँ तक बात है कि इसे कौन कौन यूज़ कर सकते हैं, तो इसे औरतें, मर्द, लड़कियां, लड़के सब यूज़ कर सकते हैं। छोटे बच्चों को आपने इसे बिल्कुल भी यूज़ नहीं करवाना, यानी कि 10 से 11 साल के बाद से के बच्चों के आपके हाथों और पैरों पर इसे यूज़ कर सकती हैं और इसके बेहतरीन रिजल्ट्स आपको इंशाल्लाह ज़रूर मिलेंगे। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। अब चाहती हूँ आपसे इजाज़त। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को हिट कर दें, उससे मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको टाइम पर मिलेगी। और एक अच्छा सा कमेंट कर दें ताकि मेरी हौसला अफजाई और मैं नेक्स्ट भी आपके लिए अच्छी सी रेमेडी और रिव्यू वीडियोज़ लेकर आऊँ, ब्यूटी हैक्स आपके साथ शेयर करूँ। अपना ख्याल रखें, मुझे दुआओं में हमेशा याद रखें। अल्लाह हाफिज़।